हेलो गाइस, जय भीम सभी को। आज हम दिखाते हैं आपको बोलेरो ZLX V6 के जो भी अलाइनमेंट ठीक कैसे होते हैं। आज देखिए हम अलाइनमेंट बता रहे हैं आपको। ये देखिए मिस्त्री ने पंप प्रेशर से गाड़ी को ऊपर कर दिया। अब ये अपने काम में लग जाएंगे। देखो कितने शानदार तरीके से ये देखो मिस्त्री जी काम कर रहे हैं बहुत ही अच्छे तरीके से। देखिए मिस्त्री जी कैसे लगे रहे हैं अपने काम के प्रति। सभी को जय भीम, जय भारत, जय संविधान। जय भीम, जय भारत, जय संविधान।